I just wanna go to the deep end. I just wanna. हे गाइस, कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में फ्रेंड्स हमारे पास है Redmi का 9A Sport। अगर आप इस फोन में अपनी रिंगटोन को चेंज करना चाहते हैं, रिंगटोन पे कोई गाना वगैरह आपको सेट करना है तो कैसे कर सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको इसके लिए अपनी फोन की सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से हल्का सा स्क्रॉल करना है। अब आपको देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक कीजिए। आपको देखने को मिलेगा रिंगटोन, इस पर आपको क्लिक करना होता है। अगर आपको इस फोन की रिंगटोन चेंज करना है तो रिंगटोन पर क्लिक करेंगे, ऑल रिंगटोन। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ फोन की बहुत सारी रिंगटोन आपको देखने को मिल जाती है, तो यहाँ क्लिक करा के आप इनको इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो आपको ये चेंज हो जाएगी। अगर आपको डाउनलोड करना है, डाउनलोड करने के लिए आपको ऑनलाइन यहाँ पे डाउनलोड करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ देखने को मिल जाता है ये भी फीचर। तो सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है, तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको एक और फीचर यहाँ पे बता देता हूँ डाउनलोड का, वो भी आप यहाँ पे बहुत अच्छे से कर सकते हैं। वो भी आपको लेटेस्ट यहाँ पे रिंगटोन देखने को मिलेंगी। तो पहले तो यहाँ पे साउंड की कुछ और भी सेटिंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो जैसे कि आपके जो नोटिफिकेशन साउंड है इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके आप वो भी चेंज कर सकते हैं। इसी के तरीके आपको नीचे वॉल्यूम्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, इनको आप अपने हिसाब से मैनेज कर पाएंगे। वाइब्रेशन को चालू करना चाहते हैं तो करा के आप इसको भी चालू करा सकते हैं। इसी के तरीके आपको देखने को मिल जाएगा वाइब्रेट टैब। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको देखने को मिल जाते हैं 3 ऑप्शन, लाइट, मीडियम एंड स्ट्रॉन्ग। अगर आप अपनी वाइब्रेट को लॉन्ग यहाँ पे स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो स्ट्रॉन्ग पर क्लिक करेंगे तो आपकी वाइब्रेट काफ़ी अच्छे से यहाँ पे काम करेगी, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाई या वो हो जाएगी। इसी तरीके आपको एडिशनल सेटिंग दिखेगा, इस पर क्लिक करने के बाद आपकी साउंड वाइब्रेट है और आपके जो टच साउंड है वो आप चालू और बंद करना चाहते हैं तो यहाँ आके आप उसको कर सकते हैं। तो ये तो थी आपकी रिंगटोन सेटिंग। अब आपको बता दें रिंगटोन आपको डाउनलोड कैसे करनी है। रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से जाकर इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। आपको ये क्या करना है, पहले तो नेटवर्क कनेक्शन ओपन करना है, इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग भी करनी पड़ेगी। आप इससे लेटेस्ट रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हैं। आपको रिंगटोन दिखेगा, पहले आप एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए, आपको एग्री पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ रिंगटोन दिखेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। अब आपको बहुत सारी नई नई रिंगटोन देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको रिंगटोन यहाँ प्ले करके देख सकते हैं इसकी। इसी तरीके से आपको ये रिंगटोन अगर सेट करना है तो इस पर सिंपल क्लिक करेंगे। सबसे पहले क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से पहले इसको क्लोज करना है, फिर आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले ये डाउनलोड करनी पड़ेगी। डाउनलोड करने के बाद आपको जो गैलरी में सेव हो जाती है तो आप उसको डायरेक्ट यहाँ से लगा सकते हैं। आपको देखने को मिलेगा सेट रिंगटोन, यहाँ क्लिक करा के अपने रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। इसी तरह नोटिफिकेशन, अलार्म वगैरह जहाँ भी आपको सेट करना है यहाँ से ही डायरेक्ट आप सेट कर सकते हैं। रिंगटोन को सेट करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, फिर एक परमिशन यहाँ से देने के बाद आप इसको डायरेक्ट एक क्लिक में यहाँ पे चेंज करा सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप इस फोन में अपने रिंगटोन को बदल सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।